You're watching NewsX. I'm with Pratap Singh. Let's get started with our big story. The second day of the seven-day Pran Pratishtha rituals build-up has, commenced in Ayodhya. Remember, all of this, of course, is before the consecration of the Ram Temple on the 22nd of January. Significant rituals are taking place every day, according to the Sri Ram Janmabhoomi Tirth Kshetra. The day's agenda included various ceremonies such as Jal Yatra, Tirth Puja, Brahman Batuk, Kumari Suvasini Puja, Vardhini Puja, Kalshayatra, and a special tour of Lord Sri Ram Lala's idol in the Prasad premises. During the inaugural Vedic rituals, Sri Anil Mishra conducted essential ablutions in the Saryu River, followed by the worship of Lord Vishnu. The Panchgavya Prashan ceremony at the Ram Temple involved the use of Panchgavya, that is a mixture of milk, urine, dung, ghee and curd. The Temple Trust reported the performance of Karma Kuti Homa at the idol-making site along with recitations of Valmiki's Ramayana and Bhusundiram Ayana at the pavilion. Furthermore, the day's activities included the significant act of Godan, that is cow donation, as a form of atonement during the Dwadshabd Paksha. What's happening now is very significant. And we're also now seeing live visuals of Lord Ram Lala being brought to the Ayodhya Ram Temple premises amidst chants of Jai Shri Ram. These are live pictures coming in from Ayodhya this evening. Of that procession, you can see there, Ayodhya is looking beautiful. It is all lit up. There are many people there who are on the streets, of course, chanting Jai Shri Ram, and there you can see the idol of Lord Ram Lala, which is being taken to the complex. You can see there various people who have had their part to play, their role to play in the fight and the struggle for the Ram Janmabhoomi, who are being displayed on that small cart there as well. My colleague Parag is joining us live for more details on this story, Parag Gupta from Ayodhya. Parag, Ayodhya is lit up. Ayodhya is looking very, very beautiful. The rituals are happening every day. Today also several pujas took place, Parag. Tell us what happened today and also describe to us what is happening right now. I think there's a procession that is going through the town of Ayodhya. बिल्कुल उदय, आपने सही कहा। वाकई में अयोध्या जगमगाती हुई नजर आ रही है और अपने दर्शकों को हम अपडेट बताएं, जो लंबे वक्त से इंतजार आज हम कर रहे थे विवेक सृष्टि ट्रस्ट से रामलला के उस विग्रह के निकलने का जो कि मंदिर तक पहुंचना है, जिसकी प्राण प्रतिष्ठा होनी है, वो तैयारी पूरी होने के बाद वहां से निकाला जा चुका है और नगर भ्रमण के बाद में रामलला की उस विग्रह को मंदिर परिसर में रखा जाएगा। मंदिर परिसर में भ्रमण के बाद उसको सरयू के जल से स्नान कराया जाएगा, जो ट्रस्टी अनिल मिश्रा कलश में भरकर मंदिर परिसर तक पहुंचे और उसके बाद 22 तारीख की प्राण प्रतिष्ठा का इंतजार रहेगा। लेकिन उससे पहले भी हम कुछ लोगों से यहाँ पर बातचीत करेंगे, जो कि राम की पैड़ी पर बड़ी तादाद में लोग अलग अलग जगहों से पहुंचे हुए हैं। कैमरा पर्सन अंकुश से कहूंगा एक बार तस्वीरें भी राम की पैड़ी की दिखाएं, लोगों से भी हम बात करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आज दूसरा दिन है विशेष अनुष्ठान का। 16 तारीख से प्राण प्रतिष्ठा के लिए अनुष्ठान का सिलसिला शुरू हो चुका है और आज दूसरा दिन रहा। दूसरा दिन अपने आप में इसलिए खास हो जाता है कि जिस मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होनी है वो मूर्ति अब मंदिर में पहुंचने ही वाली है। रामलला का जो विग्रह बाल स्वरूप है अपने आप में बेहद खास है और उसकी तैयारी के लिए जो मेन गेट मंदिर का है, उस मेन गेट से लेकर पूरे परिसर और अंदर जहां पर रामलला विराजेंगे, जो गर्भगृह है, वहां तक सरयू के जल से धोया गया है और जो द्वार है राम मंदिर के उनको फूलों से सजाया गया है। विशेष तैयारी उसको लेकर वहां पर की गई है। देखिए, कुछ साधु संत यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, कहाँ से आए हैं, राम के बारे में क्या कुछ कहेंगे। कहाँ से आए हैं, आपका क्या नाम है? मैं त्रिवेणी धाम शाहपुरा से आया हूँ और मैं राजस्थान का रहने वाला हूँ और यहाँ राम भद्राचार्य जी के निमंत्रण पे हम राजस्थान से आए हैं और ये 500 साल की प्रतीक्षा है, हमारी 5 पीढ़ियों की प्रतीक्षा है, उसको सार्थक करने के लिए अयोध्या आए। ये अयोध्या जो जगमगाती हुई है, ये आपको कैसी लग रही है? त्रेता युग वाली झलक इसमें है क्या? त्रेता से भी बहुत अच्छी है, क्योंकि त्रेता में तो
भगवान राम जनता जनार्दन के स्वामी थे, परंतु अब भटकी हुई कलयुग की जनता को एक दिशा निर्देश के लिए प्रभु श्री राम अयोध्या में आ रहे हैं। तो त्रेता से, क्योंकि पहले जो सोया हुआ हिंदू था उसको जगाने का कार्य प्रभु श्री राम कर रहे हैं, इससे बड़ा त्रेता से भी बहुत अच्छा कलयुग में है। देखिए देखिए, कहते हैं भगवान श्री राम ने सबको एक करने का काम किया। भगवान श्री राम ने धर्म पथ संप्रदाय सबसे ऊपर उठकर बात की और सबको एक समान समझा। और आज अयोध्या की ये तस्वीर नजर आती है, जब अयोध्या में हम आते हैं, अयोध्या में लोग आते हैं तो वो यही कहते हैं कि जय श्री राम। यानी किसी के मन में कोई मतभेद नहीं है, किसी के मन में कोई मतभेद नहीं है। और इसके साथ ही जब हम लोगों से बात करते हैं तो सिर्फ राम के प्रति आस्था नजर आती है। दरअसल अयोध्या की सुबह जय श्री राम के नारे के साथ होती है, जय सिया राम के नारे के साथ होती है। हम लता मंगेशकर चौक की बात करें तो वहां पर श्रद्धालुओं का जमावड़ा, हम सूर्य स्तंभों की बात करें तो उनको देखने के लिए लोगों की भीड़ लगातार रहती है। हम राम की पैड़ी की अगर बात करें तो राम की पैड़ी पर भी बड़ी तादाद में लोग मौजूद रहते हैं। इसके साथ ही सरयू देखे, सरयू जो तट है वो अपने आप में बेहद खास हो जाता है। राम की पैड़ी पर हम जब मौजूद हैं तो इस बात का जिक्र भी करना जरूरी है कि जब प्रभु श्री राम सरयू में स्नान करने जाते थे तो वो राम की पैड़ी से ही होकर जाते थे, इसलिए जो राम की पैड़ी है इसका महत्व अपने आप में और ज्यादा बढ़ जाता है। इसके साथ ही हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे, और कुछ युवा हमारे साथ मौजूद हैं, युवाओं के मन में राम को लेकर कितनी आस्था है, युवाओं के मन में राम को लेकर क्या है, युवा क्या सोचते हैं, युवाओं को युवाओं से बात करने की कोशिश करते हैं। कहाँ से आए हैं आप? हरियाणा झज्जर से। हरियाणा से आए हैं, अयोध्या की कैसा लग रहा है? अयोध्या के बिल्कुल खुश लग रहा है। जो हमारे पूर्वज थे उनके तो नसीब में नहीं था, पर राम के उसमें हम आए हैं। हम तो पूरे सनातन धर्म से मैं यही कहना चाहूंगा, जो भी है 22 तारीख को दिवाली, जैसे दिवाली बनाई थी दिवाली से भी अच्छी है, 22 तारीख को हम दिवाली बनाएंगे। और सरकार, हम सारी सरकार को भी ये कहते हैं कि 22 तारीख को राम दिवस के उसमें घोषित किया जाए। धन्यवाद। अपने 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 आप को सौभाग्यशाली आप मान रहे हैं? बिल्कुल सौभाग्यशाली मान रहा हूं, और मैं इस समय तो पैदल यात्रा नहीं आ कर पाया, पर जून में मैं पैदल यात्रा करके आऊंगा, जो कि 750 किलोमीटर हमारे वहां से दूर है। जय श्री राम, जय श्री राम। देखिए जय श्री राम, और ये जो भक्ति है, वाकई में ये भक्ति की शक्ति है। जब लोग यात्राएं निकाल रहे हैं, साइकिल यात्रा से बड़ी दूर दूर से आ रहे हैं, कलश यात्राएं निकाली जा रही है। मैं जरा इस तस्वीर पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। ये देखिए जो ये तस्वीर जब आप देख रहे हैं तो ये अपने आप में भगवान राम की छवि को प्रस्तुत कर रही है, और इस तरह की रंगोली बहुत सारी आपको नजर आएंगी। देखिए ये तस्वीर जिन्होंने बनाई है उन्हीं से हम बात करते हैं और समझते हैं कि इसके जरिए क्या संदेश है आपका। जय श्री राम। मैंने ये कैनवस पे ऑन द स्पॉट ही सरजू के घाट पे पेंटिंग्स बनाए, राम सीता सह परिवार। इस पेंटिंग को की खासियत ये है कि अगर आप इस साइड से देखेंगे तो आपको लग रहा है ना कि राम जी आपको देख रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप साइड चेंज करेंगे उस साइड तो आपको उधर दिखेगा कि आप राम जी आपको उधर देख रहे हैं। आप एक बार करके देखिए। बिल्कुल, मैं कैमरा पर्सन अंकुश को बोलूंगा। देखिए इसकी खासियत ये है, आप जिधर से भी देखेंगे, चारों दिशाओं से जब आप देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि राम भगवान जो हैं वो आपकी आंखों में आंखें डालकर आपको देख रहे हैं, आप उनका दर्शन कर सकते हैं। देखिए राम है, लक्ष्मण है, माता सीता है, इसके साथ ही हनुमान जी जो कि लगातार प्रभु राम की सेवा में हमेशा उनके दूत बनकर मौजूद रहते हैं और रक्षा करते हैं। कहते हैं कि यहाँ पर हनुमानगढ़ी की अपने आप में अलग महत्वता है, कहते हैं कि हनुमान जी कोतवाल हैं यहाँ के, चूंकि रक्षा करते हैं, और साथ ही प्रभु श्री राम के बेहद प्रिय हनुमान जी हैं, इसलिए उनका रहना उनके मूर्ति में बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। इसलिए इस तरह की जो कलाकृतियां हैं वो भी आपको यहाँ पर बिल्डिंग्स पर नजर आती हैं, और साथ ही जो रंगोली है वो सरयू के तट की हम बात करें, राम की पैड़ी की बात करें, वो लगातार लोग यहाँ पर बनाते हुए नजर आते हैं। तो अपने आप में अयोध्या जगमगा रही है, अयोध्या खुशहाल है, अयोध्या के लोग बेहद खुश हैं, अयोध्या में जो लोग आ रहे हैं तो वो भी बेहद खुश यहाँ पर नजर आ रहे हैं। कुछ और लोग यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं, बातचीत करेंगे, क्या समझ रहे हैं, कहाँ से आए आप? हम लोग फैजाबाद से रहने वाले, सीतापुर के। अयोध्या की तस्वीर कैसी लगती है? बहुत ही सुंदर है, हम तो कल भी घूमने आए थे और आज भी आए हैं, अपने आप को रोक नहीं सके, आज भी आने से बहुत ही सुंदर लग रहा है।
क्योंकि हम यहाँ 4 साल से हैं, तो हमने इसका पहले वाला रूप भी देखा है और आज एकदम बदला हुआ देख रहे हैं। बहुत 4 साल से आप यहाँ पर हैं और इंतजार एक लंबे वक्त से रामलला का किया जा रहा था कि टेंट से निकलकर जब वो अपने महल में पहुंचेंगे। मैं भी देखा और जब ये जर्मन वुड में जिस टाइम अब जिसमें है वो भी देखा और हम अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझते हैं कि अब हम उन्हें एक भव्य मंदिर में भी देखेंगे। देखिए अपने आप में आज की जो जनरेशन है या फिर अभी जो लोग देख रहे हैं खुद अपनी आंखों से और रामलला को टेंट से उठकर उनके महल में जाते हुए देख रहे हैं, जिस पल का इंतजार लोगों को भी था, प्रभु श्री राम को भी था, तो वो वाकई में अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझते हुए नजर आ रहे हैं। वो मानते हैं कि अगर वो इस दृश्य को, इस नज़ारे को देख रहे हैं तो ये अपने आप में बेहद खास है, अपने आप में बहुत अहम हो जाता है और खुद को वो सौभाग्यशाली भी समझते हैं। कुछ और लोग यहाँ पर मौजूद हैं, आपने भगवा चोला उड़ा हुआ है, आप संत हैं, क्या कहेंगे प्रभु श्री राम जिनका इंतजार एक लंबे वक्त से चल रहा था और आज की अयोध्या जो कि जगमगाती हुई नजर आ रही है। अयोध्या अपने आप में पूर्व में भी दिव्य था, लेकिन कुछ राजनीतिकरण के कारण से वो दिव्यता बीच में विलुप्त हो गई थी। 10 वर्षों से अयोध्या का जो उत्थान हुआ है उसके बारे में तो कहा नहीं जा सकता है, बल्कि हम लोगों के लिए 2024 बहुत ही सौभाग्य की बात है और अत्यंत खुशी का बात है कि इस समय हमारे यहाँ एयरपोर्ट है, अच्छी अच्छी ट्रेनें हैं, अयोध्या की सजावट, अयोध्या जी की दिव्यता बहुत ही अलौकिक दिखाई पड़ रही है। जहाँ तक आप देख रहे हैं चमक दमक सब रघुनाथ जी की कृपा का ही प्रताप है और अच्छे राजा का, जो इस समय मोदी जी विराजमान है केंद्र में और हमारे श्री आदरणीय योगी जी विराजमान है यहाँ हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश में, तो उन लोगों के अथक प्रयास से ये इतनी सुंदरता और इतनी दिव्यता दिखाई पड़ रही है। बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो आप देख रहे हैं कि किस तरह, देखिए एक बार तस्वीरें, लेजर शो यहाँ का चूंकि बेहद खास है और लेजर शो की जो खासियत है वो अपने आप में लोगों को आकर्षित करती है। एक बार मैं चाहूंगा हमारे दर्शक इस शो को जरूर देखें, क्योंकि जो भी लोग राम की पैड़ी पर पहुंचते हैं वो लेजर शो का आनंद जरूर लेते हैं और ये हर रोज होता है। जब भी राम की पैड़ी पर लोग पहुंचते हैं तो जय श्री राम के नारों से राम की पैड़ी गूंज उठती है, बड़ी तादाद में लोगों की मौजूदगी यहाँ पर रहती है और ये जो राम धुन है आप पूरे अयोध्या में, अयोध्या के कोने कोने में जब जाएंगे तो आपको इसी तरीके की राम धुन सुनाई देगी और इसके साथ ही जय श्री राम का उद्घोष आपको सुनाई देगा। इसके साथ ही लेजर शो इस तरह के आपको हमेशा यहाँ पर रोजाना नजर आएंगे। देखिए और भी लोग हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, समझते हैं कि राम को लेकर क्या मानते हैं। कहाँ से आए हैं? मैं अयोध्या का हूँ। अयोध्या के हैं? आज की अयोध्या में और पहले की अयोध्या में क्या अंतर है? बहुत अंतर है, वास्ट डिफरेंस, वास्ट, बिकॉज़ आई एम फ्रॉम दिल्ली। अच्छा, दिल्ली से आया? ऑस्ट्रेलिया से हूँ, साउथ ऑस्ट्रेलिया से। साउथ ऑस्ट्रेलिया, तो अयोध्या में आकर कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, राम में हो रहे हैं। अच्छा, बदलाव ये अयोध्या का जो है डेवलपमेंट के लिहाज से इसको आप कैसे देख रहे हैं? अरे मैं 17 साल से ऑस्ट्रेलिया में हूँ यार, बहुत चेंज आ गया है, मतलब मोदी जी ने तो बस वाह कर दी। इस तरह की उम्मीद आपने की थी कि अयोध्या में इतना बदलाव होगा या राम का स्वागत ऐसे किया जाएगा? अरे हम सब कर रहे हैं, जैसे कर रहे हैं ये तो बहुत बढ़िया कर रहे हैं। मेरे ख्याल से पूरा संसार जो है राम में हो रहा है, पूरा संसार राम है। आप राम की धुन पर झूमते हुए नजर आ रहे हैं? आप राम की धुन पर झूमती हुई नजर आ रही हैं, ये राम के प्रति आस्था है, दिल्ली से आप आई है? आस्था है, राम की आस्था है। मैं पहली बार आई हूँ यहाँ पर, पहली बार अयोध्या आ रही है, दर्शन किए भगवान, दर्शन के लिए आई हूँ और मैं मस्त हो गई हूँ सच में यार। आप पहली बार अयोध्या आई हैं और अब ये वक्त ऐसा है जो अपने आप में बेहद खास है, तो कितनी सौभाग्यशाली खुद को मान रही हैं और दिल में मनोकामना क्या है? ब्लेस्ड, रियली ब्लेस्ड। देखिए बेहद अपने आप में खास ये समय, चूंकि अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा का है और ये जब प्राण प्रतिष्ठा का वक्त है तो लोग इस नज़ारे को अपनी आंखों में कैद कर लेना चाहते हैं कि प्रभु श्री राम जब अपने महल में पहुंचने जा रहे हैं तब इस पल के वो गवाह बने और इसके साथ ही वो खुद को भी सौभाग्यशाली महसूस कर रहे हैं। जय श्री राम और जय श्री राम का नारा पूरी अयोध्या में नजर आता है और ये जो लेजर शो है, ये लेजर शो अपने आप में बेहद खास हो जाता है। देखिए बहुत सारे लोग यहाँ पर, अंकुश को बोलूंगा एक बार जरा तस्वीरें दिखाएं, कितने लोगों की तादाद यहाँ पर नजर आ रही है, बहुत सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं, कुछ और लोग मौजूद हैं, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। आप आंटी जी, आप कहाँ से आई हैं? कानपुर से आए। कानपुर से,
कैसा लग रहा है अयोध्या? बहुत अच्छा लग रहा है। लेजर शो आपको कैसा लगता है? बहुत सुंदर लगा। प्रभु श्री राम महल में विराजने जा रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा का दिन बहुत नजदीक है। ये जो प्राण प्रतिष्ठा है अयोध्या में, जो बदलाव है, इस बदलाव को आपने चूंकि लंबे वक्त से देखा होगा, पिछली अयोध्या को भी आज की अयोध्या को भी, कैसे आप देख रहे हैं? पहले जब हम लोग अयोध्या में आए थे तो इतना विकास नहीं हुआ था, अब बहुत विकास हो गया है और बहुत ही अच्छा लगा हमें श्री राम। देखिए डेवलपमेंट बहुत जरूरी है, किसी भी क्षेत्र में अगर हम विकास करना चाहते हैं तो डेवलपमेंट वहाँ का हमें करना पड़ता है और बिना डेवलपमेंट के विकास संभव नहीं होता है। इस वक्त अयोध्या में जो डेवलपमेंट हो रहा है, हम पर्यटन के लिहाज से बात करें, आस्था के लिहाज से बात करें, हर क्षेत्र में वाकई में ये एक अनोखा नजारा अयोध्या का है और ये अयोध्या बदली बदली से नजर आती है। यहाँ के जो अयोध्या के लोग हैं, अयोध्या जो वासी हैं, उनका ये मानना है कि शायद इस तरह का डेवलपमेंट अगर पहले होता तो अयोध्या कहाँ से कहाँ होती। वाकई में इस बात पर भी लोग बात करने के लिए तैयार हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अयोध्या जो है विकास के मायने में लगातार और आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अयोध्या में अगर हम विकास की बात करें तो यहाँ पर हर एक व्यक्ति खुद को गौरवान्वित महसूस कर रहा है कि अयोध्या का विकास हो रहा है। ये अयोध्या प्रभु श्री राम की अयोध्या है, ये अयोध्या माता जानकी की अयोध्या है। माता जानकी प्रभु श्री राम कब से इंतजार कर रहे थे कि कब वो अपने महल में पहुंचे और वहां पर जब वो पहुंचेंगे तो लोग उनका चूंकि इंतजार कर रहे थे, लोग उनकी पूजा अर्चना कर पाए और लोग ये समझ पाए कि आखिर प्रभु श्री राम का जो इंतजार है वो अब खत्म होने जा रहा है। बहुत सुंदर अद्भुत नजारे हैं जो आप दिखा रहे हैं हमें। जरा आप थोड़ा सा पूजा अर्चना की भी बात करें, आज क्या कुछ विधि के अनुसार से पूजा की गई दिन भर पराग, और शायद कल क्या कुछ होगा, परसों क्या कुछ होगा, क्योंकि रोज काफ़ी अहम जो हैं पूजा अर्चना रिचुअल्स जो हैं वो किए जाएंगे। ये सब जो है विधि के अनुसार से चल रहा है, 22 जनवरी से पहले रोज़ कुछ ना कुछ बेहद अहम किया जाएगा पराग साधु संत द्वारा। पराग, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? लगता है पराग का संपर्क जो है वो टूट गया है, मगर ये दृश्य जो है वो आ रहे थे अयोध्या से इस वक्त। दोज ब्यूटिफुल विजुअल्स ऑफ कोर्स वेयर वी वर सीइंग द साउंड एंड लाइट शो व्हिच इज आल्सो ऑन, वी वर आल्सो ऑफ कोर्स सीइंग हाउ यू नो देयर हैज बीन थ्रू द इवनिंग अ प्रोसेशन एज वेल कैरिड आउट विद द लॉर्ड राम आइडल थ्रू द स्ट्रीट्स ऑफ अयोध्या। वी विल कीप गेटिंग यू दी स्पेशल ग्राउंड रिपोर्ट्स फ्रॉम अयोध्या। फॉर मोर सच वीडियोस सब्सक्राइब टू द न्यूज़ एक्स YouTube चैनल, हिट द बेल आइकन।